हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से एक टॉपिक के साथ। आप सभी के लिए एक वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया है गल्फ कंट्री के, राइट। गल्फ कंट्री में स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है। कोई भी चीज़ होता है, बिल्डिंग वर्क हो गया, पावर प्लांट हो गया, ऑयल ट्रीटमेंट हो गया, मतलब जितने भी वर्क आपको देखने को मिलेगा इंडिया से बिल्कुल अलग हट के मिलेगा, राइट। कुछ इस प्रकार से वहाँ का स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही हैवी क्वालिटी का होता है, ठीक है। और इसकी बजटिंग भी बहुत हाई फाई होती है, राइट। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर न्यू व्यूवर्स है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आने वाली वीडियो के लिए और नोटिफिकेशन